दुनिया की सबसे बड़ी वुड पिकर्स में से भी इनकी गिनती की जाती है। अभी तक ये साफ नहीं हो पाया है कि ये वुड पिकर एक्सटिंक्ट हुए हैं या नहीं। IUCN ने इसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड का दर्जा दिया हुआ है, जबकि अन्य ऑर्गेनाइजेशंस ने इसे एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया है। आइवरी बिल्ड वुड पेकर देखने में बहुत ही सुंदर थे। ये बीटल, नट्स और फ्रूट्स का भोजन किया करते थे। हालांकि इन वुड पेकर की इंसानों के साथ रिलेशनशिप ज्यादा अच्छी नहीं रही और इनके एक्सटिंक्ट होने का कसूरवार भी इंसानों को ही माना जाता है। वुड पिकर के बॉडी पार्ट्स और इनके मीट्स के लिए इंसान इनका शिकार किया करते थे। इसके अलावा बड़ी संख्या में पेड़ों की कटाई होने से इनका हैबिटेट इनसे छीन लिया गया, इनके घोंसले नष्ट कर दिए गए। इस तरह इंसानों ने आइवरी बिल्ड वुड पिकर की हत्या की। आखिरी बार इन्हें